तो अगर आप बीजीएमआई, कॉल ऑफ ड्यूटी या फ्री फायर खेलते हैं और आपको साउंड की प्रॉब्लम होती है, साउंड समझ में नहीं आता, लेफ्ट राइट की तरफ से बंदा आ रहा है जिसकी वजह से आपके फ्रेंड आपको नूब बोलते, अब नहीं बोलेंगे। देखिए आप ईयरबड भी लगा सकते हैं, ईयरफोन भी लगाए हो तब भी ये प्रॉब्लम आ रही है सेम ऑडियो की, तो एक सेटिंग गड़बड़ हो जाती है, वो भी मैं बता देता हूँ। बाकी इस तरीके के मैं गेमिंग ईयरबड, ईयरफोन सब ऐड कर दूंगा। तो अपने फोन की सेटिंग में जाइएगा, मोनो ऑडियो लिखिएगा, उसको लिखने के बाद मोनो ऑडियो पे क्लिक करिएगा और जो मोनो ऑडियो इसको ऑफ कर देगा और बैलेंस पे रख दीजिएगा लेफ्ट राइट का। इसके बाद गेमिंग जो आपकी प्रॉब्लम होगी सॉल्व हो जाएगी।